अब हम करेंगे लास्ट पैरा। वह चिड़िया जो चोंच मार कर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर ले जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गर्वीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। और ये कविता लिखी है केदारनाथ अग्रवाल ने। अब मैं आपको ये समझाती हूँ। वह चिड़िया जो एक चिड़िया, जैसे मैंने आपको बताया था, ये वाली चिड़िया जो आप ये आई थिंक सो ये वाली चिड़िया देख पाते हो, ये वाली चिड़िया चोंच मार कर जो चढ़ी नदी होती है उसका दिल टटोल कर वो जल का मोती ले जाती है। जल का मोती एक इम्पॉर्टेंट है, तो आप इसको याद रखना। कौन सा मोती? जल का मोती, ठीक है। वह छोटी गर्वीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। उसने पहले बोला था उसको अन्न से बहुत प्यार है, जो होता है अनाज बाजरे। दूसरा उसने बोला था उसको विजन से बहुत प्यार है, जो होता है सुनसान जगह, उसको सुनसान जगह पे गाना बहुत पसंद है। ये जो पहला तीसरा उसने बोला नदी, कविता नदी से पढ़ लो प्यार है। और ये आपको सिर्फ एक ड्राइंग बनानी है, आप उनकी और भी कविताएं सुन सकते हो। अब हम चलते हैं प्रश्न की अभ्यास पे। कोई भी चिड़िया का चित्र बना देना, उस वर्डिंग्स दूसरा है तुम्हें कविता को कोई शीर्षक देना। मैम ने भी हमें करवा रखा है, तो हम आपको वही बताएंगे, ठीक है। अब तो मैं आपसे पूछ रही हूँ, मुझे कविता को शीर्षक देना है, तो मैं क्या शीर्षक दूँ? तो आप प्लीज़ मेरी हेल्प करोगे? हाँ, हम दे सकते हैं गर्वीली चिड़िया, मुँह बोली चिड़िया, नन्ही चिड़िया, छोटी चिड़िया नहीं लिखें, ठीक है। नन्ही चिड़िया छोटी चिड़िया की जगह। अगला, इस कविता के आधार पर बताओ कि चिड़िया को किन किन चीज़ों से प्यार था। उसको किससे था? नदी से था, पानी से था। नदी होता है इन द सेंस ऑफ पानी ओनली। और विजन सुनसान जगह, एकांत जगह, ठीक है। और था उसको अन्न से प्यार, अनाज से। तो थैंक यू everybody to learn इतना अच्छा कंसंट्रेट करने को भी मैं चेक करती हूँ। अगर कोई और क्वेश्चन आंसर्स है दैन राइट अवे मैं आपको सिखाऊंगी। और भी वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना मत भूलना। थैंक यू।